या बुलेटिनची सुरुवात यांनी केलेल्या एका मोठ्या विधानाच्या बातमीन देशात सध्या ज्ञानवापी या मशिदीवरून रोज नवनवे दावे प्रतिदावे समोर येत आहेत अशात सरसंघचालक मोहन भागवत यांनी ज्ञानवापीला स्वतःचा इतिहास असून आता इतिहास कुणीही बदलू शकत नसल्याचं त्यांनी म्हटलंय रोज मंदिरांचा मुद्दा खणून काढणं योग्य नसल्याचंही त्यांनी म्हटलंय मात्र प्रत्येक मशिदीत शिवलिंग कसं असा सवाल त्यांनी उपस्थित केलाय अयोध्येत झालेल्या राम मंदिराच्या आंदोलनात आर एस एस सहभागी होती मात्र आता कुठल्याही आंदोलनात आर एस एस सहभागी होणार नसल्याचं मोहन भागवत यांनी स्पष्ट केलं भारत माता की जय सारे विश्व में करानी है। क्यों करानी है है क्यों विश्व विजेता बनना चाहते क्या नहीं हमको विजेता वगैरह बनने की आकांक्षा नहीं है हमको किसी को जीतना नहीं है हमको सबको जोड़ना है संघ का कार्य भी किसी को जीतने के लिए नहीं चलता जोड़ने के लिए चलता है और भारतवर्ष भी दुनिया में दुनिया के आदिकाल से अब तक जीता रहा है तो किसी को जीतने के लिए नहीं सबको जोड़ने के लिए ज्ञानवापी का मुद्दा चल रहा है ऐसे मुद्दे हैं एक इतिहास तो है उसको हम बदल नहीं सकते वो इतिहास हमने नहीं बनाया न आज के अपने आप को हिंदू कहलाने वालों ने बनाया न आज के मुसलमानों ने बनाया उस समय घटा इस्लाम बाहर से आया आक्रमकों के हाथ आया उस आक्रमण में भारत की स्वतंत्रता चाहने वाले व्यक्तियों का मनोधैर्य खच्च करने के लिए देवस्थान तोड़े गए हजारों है हिंदू समाज का विशेष ध्यान जिन पर है विशेष श्रद्धा जिनके बारे में ऐसे कुछ है उसके बारे में मामले उठते हैं अब इसका विचार क्या करना ये मुसलमानों के विरुद्ध नहीं सोचता है हिंदू आज के मुसलमानों के उस समय पूर्वज भी हिंदू थे उन सबको स्वतंत्रता से चिरकाल तक वंचित रखने के लिए उनका मनोधैर्य दबाने के लिए किया गया इसलिए हिंदू को लगता है कि इसका पुनरुद्धार होना चाहिए ठीक है प्रतीकात्मक कुछ हमारी विशेष श्रद्धा थी ऐसे स्थानों के बारे में हमने कहा लेकिन रोज एक मामला निकालना नया आया यह भी नहीं करना चाहिए हमको झगड़ा क्यों बढ़ाना है ज्ञानवापी के बारे में हमारी कुछ श्रद्धाएं हैं परंपरा से चलती आई हम कर रहे हैं ठीक है परंतु हर मस्जिद में शिवलिंग क्यों देखना तो भी वो भी एक पूजा है ठीक है बाहर से आई है लेकिन जिन्होंने अपनाई है वो मुसलमान वो बाहर से संबंध नहीं रखते ये उनको भी समझना चाहिए एक राम जन्मभूमि का आंदोलन था जिसमें हम अपने प्रकृति के विरुद्ध किसी ऐतिहासिक कारण से उस समय की परिस्थिति में सम्मिलित हुए हमने उस काम को पूरा किया अब हमको कोई आंदोलन वगैरह करना नहीं है लेकिन इश्यूज अगर मन में है तो कुछ उठते हैं ये किसी के विरुद्ध नहीं है और विरुद्ध मानना नहीं चाहिए मुसलमानों ने तो नहीं मानना चाहिए हिंदुओं ने भी ये नहीं करना चाहिए महाराष्ट्र नवनिर्माण सेनेचे से अध्यक्ष राज ठाकरे यांनी आपल्या पदाधिकाऱ्यांना महत्वाचा आदेश दिलाय राज ठाकरेंनी महाराष्ट्रातल्या जनतेसाठी एक पत्र लिहिलंय हे पत्र मराठी हिंदी आणि इंग्रजी या तीन भाषांमध्ये लिहिण्यात आलंय हे पत्र मनसे पदाधिकाऱ्यांच्या पर्यंत पोहोचवण्यात आलं हे पत्र महाराष्ट्रातल्या घराघरात पोहोचवण्याचे आदेश राज ठाकरेंनी आपल्या कार्यकर्त्यांना दिलेत या पत्रात त्रा राज ठाकरेंनी मशिदींवरचे भोंगे खाली उतरवण्यासाठी सर्वसामान्यांनी काय करावं याबाबतच्या सूचना दिल्या राज ठाकरे यांनी नेमकं काय म्हटलेलं आहे आपण जाणून घेऊयात ग्राफिक्सच्या माध्यमातून राज ठाकरेंनी